क्रैकलिंग एंड पॉपिंग साउंड या फिर आपके घुटनों से आवाज आना। हाय, आई एम डॉक्टर हितेश, फिजिकल थेरेपिस्ट। आज हम इसी बारे में बात करेंगे कि अगर आपके घुटने से क्रैकलिंग पॉपिंग साउंड आ रहा है तो किस साउंड पे आपको डरने की जरूरत है और किस तरह का साउंड पे आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है। तो फर्स्ट बात करेंगे आपके घुटनों से साउंड आता क्यों है। क्रैकलिंग या पॉपिंग साउंड में जब आप बैठ के उठ रहे हैं, नी पे लोडिंग अनलोडिंग कर रहे हैं, तब आपके घुटने से एकदम कड़कड़ सा साउंड आता है। या फिर आप घुटने को बैठे हुए सीधा कर रहे हैं, बेंड कर रहे हैं, उसमें बहुत साउंड आता है। तो ये कई बारी साउंड आता है जो नॉर्मल हम मूवमेंट में हम चल रहे हैं, एकदम से घुटना सीधा करते हैं, साउंड आता है, बैठ के उठ रहे हैं। कई बारी हमारे घुटने से नाइट्रोजन रिलीज होता है, जैसे हम अपनी ये उंगलियां चटकाते हैं, जैसे कि ये ज्वाइंट से नाइट्रोजन रिलीज होता है। इसमें कोई पेन नहीं होता किसी भी तरीके का। जब साउंड आता है तो इसमें हमें डरने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि ये नॉर्मल है सभी जॉइंट में। अदरवाइज साउंड के साथ आपको पेन भी आ रहा है, जैसे आप बैठ के उठ रहे हैं, आपका कड़कड़ जैसे घुटने से साउंड भी आ रहा है और पेन भी हो रहा है, तो उसमें डेफिनेटली आपको वरी करने की जरूरत है। उसके बहुत सारे रीजन है, जैसे ऑस्टियोआर्थराइटिस में हो सकता है, या फिर कॉन्डोमोलेसिया पटेला, पटेलोफीमोरल सिंड्रोम, और भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं जिसमें कि घुटने में साउंड आता है। ओल्डर एज की बात करें तो आपके जो ज्वाइंट है, जैसे क्रेपाइटिस साउंड आता है, ज्वाइंट में ऑस्टियोफाइट्स बन जाते हैं, आपका कार्टिलेज घिस जाता है। जब आप खड़े होते हैं तो आपके ज्वाइंट रब करते हैं आपस में, उसके वजह से साउंड आता है, और दैट इज पेनफुल ऑल्सो। वो उसमें पेन भी आता है, तो उसका एक अलग टॉपिक है आर्थराइटिस का। बट फॉर नॉलेज, जो साउंड आता है एक एज के बाद आता है, 40 या 50 ईयर के बाद। यंगर एज में अगर आपको साउंड आ रहा है तो कॉन्डोमोलेसिया पटेला की वजह से हो सकता है। जब आप बैठ के उठ रहे हैं या पैर सीधा कर रहे हैं, तब आपका ये जो घुटना है, ये जिसको पटेला बोलते हैं आपकी भाषा में, नी कैप या फिर चपनी भी बोल सकते हैं, ये आपके घुटने की सतह पे रगड़ता है ऊपर। इसका कार्टिलेज डैमेज हो जाता है। कई बार ये मसल इम्बैलेंसिंग की वजह से भी होता है, और भी इसके बहुत सारे रीजंस हैं जिसके वजह से ये रगड़ने लगता है। हम बात कर रहे हैं यंगर एज में या फिर जो स्पोर्ट्स पर्सन होते हैं उसमें। और ओल्डर एज में ये साउंड ऑस्टियोआर्थराइटिस में आता ही आता है, बट ऑस्टियोआर्थराइटिस इज अ डिफरेंट टॉपिक ऑल्सो, तो उसको हम बाद में कवर करेंगे। अगर यंगर एज में हमें माइनर साउंड आ रहा है, कुछ पेन भी आ रहा है, तो अपने नी की हेल्थ को हमें कैसे मेंटेन रखना है। कुछ एक्सरसाइजेज हैं जो हम करें, अपनी मसल स्ट्रांग रखें, क्योंकि मसल स्ट्रांग रखने का पर्पस, सपोज हमारा नी स्ट्रक्चर के को कवर हमारे मस्कुलर स्ट्रक्चर ने ही किया हुआ है। अगर हम आउटर कवरिंग को जितना स्ट्रांग रखेंगे, उतना ही हमारा बोनी जो अंदर स्ट्रक्चर है उस पे लोड कम जाएगा, और ज्वाइंट डैमेज होना, ज्वाइंट पे जो स्ट्रेस आ रहा है, उसका चांसेस उतने ही कम हो जाते हैं। तो बेटर ये है कि हम अपनी मसल की एक्सरसाइजेस करें, अपना मसल स्ट्रांग रखें, ताकि हमारा बोनी स्ट्रक्चर सेफ रहे, उस पे लोड कम जाए, तो ये प्रॉब्लम आपकी डेफिनेटली सॉल्व हो सकती है। और इसकी एक्सरसाइजेस, जनरल एक्सरसाइजेस हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे, तो उसके लिए आप हमारी नेक्स्ट वीडियो देखना ना भूलें। और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारा चैनल सब्सक्राइब करें। थैंक यू।